अक्सर आपने फिल्मों और सीरियल में तो मरे हुए लोगों को जिंदा होते हुए देखा होगा या फिर किस्से कहानियों में सुनकर माथे में सिकन डाल ली होगी। लेकिन क्या असल में ऐसा संभव है? अगर सच में कुछ ऐसा नजारा देखने को मिल जाए तो किसी के भी होश उड़ सकते हैं। बीते दिनों पेरू में एक ऐसी ही घटना सामने आई है जिसे सुनने के बाद हर कोई दंग रह गया। यहाँ पर दुर्घटना में मारी गई एक महिला को दफनाने की तैयारी चल रही थी। वहां मौजूद सभी लोग आंसू बहा रहे थे। लेकिन तभी ताबूत के भीतर से खटखटाने की आवाज आती है। लोगों ने कान लगाकर सुनी तो महिला उसे खोलने के लिए गुहार लगा रही थी। यह देखकर सभी लोग हैरान हो गए। आइए जानते हैं क्या था पूरा मामला। द मिरर में छपी रिपोर्ट के अनुसार पीरू की रहने वाली इस महिला का नाम रोजा इसाबेल है। रिपोर्ट की माने तो एक सड़क हादसे में महिला को मृत घोषित किया गया था, जिसमें उसके बहनों की भी जान चली गई थी और उसके 3 भतीजे गंभीर रूप से घायल हो गए थे। यह घटना क्षेत्र के चिकलायो पिक्सी रोड पर हुई थी। उसके बाद अंतिम संस्कार से पहले महिला के शव को एक ताबूत में रखा गया था। जब शव यात्रा की शुरुआत हुई तो लोगों ने ताबूत के अंदर से एक अजीब सी आवाज सुनी। लोगों ने तुरंत ताबूत को नीचे रखा और ढक्कन खोला। तभी मृत महिला एकदम बाहर आ गई। यह देखकर कुछ लोग भाग खड़े हुए और दूर से देखने लगे। तभी वो महिला चीख चीख कर कह रही थी कि मैं जिंदा हूँ। सभी लोग हैरान हो गए। एक रिपोर्ट के अनुसार डॉक्टर्स ने रोजा को लाइफ सपोर्टिंग सिस्टम पर रखा था, लेकिन कुछ घंटों बाद उसकी मृत्यु हो गई। अब रोजा का परिवार स्वास्थ्य विभाग से यह जवाब तलब कर रहा है कि उसे पहले मृत घोषित क्यों किया गया था। महिला के रिश्तेदारों के अनुसार दुर्घटना के बाद रोजा कोमा में चली गई होगी। यही वजह रही होगी कि डॉक्टर ने सोचा कि वह मर चुकी है। फिलहाल पेरू में पुलिस इस घटना की जांच में जुटी है। लक्ष्मी मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल 24 घंटे इमरजेंसी की सुविधा, कंप्लीट हेल्थ चेकअप की सुविधा, डायलिसिस, अल्ट्रासाउंड एवं दूरबीन द्वारा सभी प्रकार के छोटे बड़े ऑपरेशन, गुर्दा रोग, हृदय रोग का विशेषज्ञ डॉक्टर्स द्वारा इलाज किया जाता है। स्त्री रोग विशेषज्ञ। हमारा पता है गंगानगर, बुलंदशहर।